में आप देख रहे हैं और कौन कौन नहीं दे सकते तो आज की वीडियो में जैसे कि मैंने पीछे भी पहले भी आपको दो वीडियोस में बताया था कि मैं कंफर्म कर रहा हूँ यूनिवर्सिटी से हेड ऑफिस से तो जैसे कन्फर्मेशन होती है तो आपके साथ में बीस रूल और इस बात के ऊपर के मिड टर्म आखिर कितने नंबर वाला पास होगा ये शेयर करूँगा तो चलें आज की वीडियो इसी बारे में है आपने एंड तक देख लेनी है क्योंकि अभी आपका हो सकता है फर्स्ट सेमेस्टर हो या सेकेंड हो या थर्ड हो तो बस आपको एक दफा ये वीडियो देखनी है तो आइंदा जितने भी सेमेस्टर आपके बाकी होंगे तो आपको दोबारा देखने की जरूरत नहीं होगी आपको ये कंसेप्ट क्लियर होता जाएगा कि आखिर कितने नंबर चाहिए होते हैं मिड टर्म में और क्या मिड टर्म पास करना वाकई मुश्किल है क्यों आखिर चंद लोग जो हैं वो चंद लोग ही कहा जा सकता है हजारों में से कुछ फ्रैक्शन कुछ परसेंटेज जो फेल हो जाती है तो चले बात कर लेते हैं इसके ऊपर उससे पहले आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है और सब्सक्राइब के साथ नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो फिर आपको वीडियो का जो लिंक है जो नोटिफिकेशन है वो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ जाता है और आपको ढूंढना नहीं पड़ता और दूसरों तक ये मालूम लाजमी शेयर करें ताकि हमारा जो मकसद है वो पूरा हो जाए और हर स्टूडेंट को इस चीज़ का पता हो जो भी अपडेट्स आपके साथ शेयर की जाती है तो चले बीस परसेंट रूल्स जो है वो है किस तरह आपने देखना है मैंने उसके ऊपर एक छोटा सा आपके साथ एक डेमो शेयर करना है और आपको बता देता हूँ कि बीस परसेंट रूल्स क्या है ये जो स्क्रीनशॉट मैंने लिया है ये है असेसमेंट स्कीम इसका जो है ना इसके साथ लिंक नहीं है ये है आपका फाइनल टर्म रिजल्ट के लिए यहाँ पे अगर मैं इस वक्त लेफ्ट साइड के ऊपर आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे हम आते हैं पासिंग फॉर मिड टर्म यानी यूनिवर्सिटी कहती है कि आपका हर हाल में जो है वो बीस परसेंट नंबर आपको लेने हैं मिड टर्म में पास होने के लिए और अगर आप बीस परसेंट ले लेते हैं तो फिर सारी जो पेपर्स हैं वो फाइनल टर्म के लिए वो आप दे सकते हैं सारे से मुराद नहीं ये नहीं है कि सारे के सारे तो जिस भी सब्जेक्ट में कम हो गए बीस परसेंट वो पेपर फाइनल टर्म में आप अटैम्प्ट नहीं कर पाएंगे इसलिए आपने बीस परसेंट पूरे करने हैं और किस किस तरह पूरे करने में आपको बता देता हूँ अच्छा यहाँ पर कुछ चीज़ें ये वाला जो परसेंटेज चलें इस तरफ से शुरू करते हैं कि हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं वो किस कितनी होती हैं मिड टर्म तक सेमेस्टर एक्टिविटीज एक तो ये चार होती हैं एक तो असाइनमेंट्स हैं क्विज़ हैं जी डी है मिड टर्म है, है, है और वैसे जो ये वाला कॉलम मैं यहाँ से कर देता हूँ डिलीट ठीक है अब नंबर ऑफ एक्टिविटीज कितनी है थोड़ा तो सा और सिंपल कर लेते हैं यहाँ पे अब मैं इसको भी डिलीट कर देता हूँ ये जो मैंने अब टेन मार्क्स लिखे ना ये मैं डिलीट कर रहा हूँ ताकि आपको ज्यादा कंफ्यूजन ना हो अब यहाँ पे देखें असाइनमेंट्स क्विज़ होंगे और उसके बाद जी भी है उसके बाद मिड टर्म है असाइनमेंट अगर आपकी आती है एक ठीक है एक आती है तो आपने उसका 20 परसेंट लेना है अगर हम फार्मूला लिखें, तो क्या करेंगे हम सिंपल इक्वल करके इसको हम जर्ब कर देते हैं पॉइंट से तो यानी अगर दो आपके असाइनमेंट फर्ज करें बल्कि एक ही, एक ही की बीस बीस की होती है, की भी होती है। तो और क्विज होते हैं फर्ज करें आपके जो क्विज़ थे दो थे या तीन थे फर्ज करें तीन थे तो तीनों जो होते हैं वो दस दस नंबर के होते हैं और इसके तरह तीस नंबर हो जाएंगे तो इस तीस को हम क्या फार्मूला करेंगे हम इक्वल करेंगे और इसको सिलेक्ट करके जरब कर देंगे हम टू से से तो ये नंबर बनते हैं 20 तीस में जी डी बी जी डी बी एक अगर हम इसको पांच बीस से जब दें इक्वल करके इसको करेंगे और आपने वैसे भी कैलकुलेटर से जरब कर सकते हैं ये कोई मुश्किल नहीं है ये तो एक्सेल के फार्मूले हैं तो एक नंबर बनता है यानी पांच में नंबरों में से बीस परसेंट कितने है? एक नंबर ठीक है तो अगर आप इस तरह चलेगा अब ये बनते हैं टोटल 11 नंबर 38 नंबर होते हैं आपके मिड टर्म के और बाद में 40 होते हैं तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि कितने नंबर मजीद मिड में लेने चाहिए कि हम पास कर लें तो यहाँ हमें ग्यारह हमारी एक्टिविटीज में से हो रहे हैं अच्छा हो रहे हैं नहीं ये मतलब इतने होते हैं तो अब यहाँ पे आ जाएं कि हमें यहाँ पे कितने ऐड करें यानी हम आइडिया लगाएंगे कि मिड में आप कितने होने चाहिए अच्छा इसको भी हम जर्ब करेंगे 20 परसेंट से इसको इक्वल करते हैं और तो थोड़ी सी बीच में हो गई गलती और इसको हम जर्व कर देते हैं जीरो से ठीक है जी तो अब हमें यहाँ पे देखें ठीक है अगर हम इसमें से बीस लें चार हो बनते हैं और अगर कोई तीन क्वीज होते हैं तीस उसके छः परसेंट बीस परसेंट छः नंबर बनते हैं जीडीपी का एक परसेंट बनता है और यू समझ लें कि जो बीस परसेंट है अठतीस नंबर का वो तकरीबन सात नंबर आठ नंबर बनते हैं ठीक है आठ नंबर अगर आठ नंबर लें ये जो फ्रैक्शन होती है इसको पूरा ही किया जाता है तो यहाँ पे अगर हम आठ नंबर लगा लें तो हमारे उन्नीस नंबर बनते हैं और यूँ समझ कि हमें नौ नंबर चाहिए फर्ज करें यहाँ से इस तरीके से हमारा बनता है हिसाब किताब कि हमें नंबर आकर कितने कितने लेने हैं तो अब हम आ जाते हैं रियल पिक्चर्स मैं यहाँ पे आपको एक दफ़ा रिपीट कर देता हूँ कि चार किस्म की एक्टिविटीज़ एक हैं तो असाइनमेंट कोई जी डी बी मिड टर्म और फिर नंबर ऑफ एक्टिविटीज का मतलब है कि असाइनमेंट एक आती है दो आती हैं बाद में आप देखेंगे कि दो दो भी होंगी अगर दो होंगी और ये चालीस नंबर की हो जाएगी तो फ्रैक्शन उतनी बननी है आपकी तो अब हम देखेंगे कि हमें आते कितने हैं यानी रियल पिक्चर में हम एक एल एम एस ओपन कर लेते हैं और फिर आप देख लेते हैं कि आप भी इसी तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं वी यू एल एम एस एल एम एस ओपन करेंगे और आप चेक कर लेंगे एक आइडिया आपको हो जाएगा कि आपने अब तक ये कैलमेस है हम देख लेते हैं एक सब्जेक्ट में कि अब तक कितने आ चुके हैं नंबर इसको स्किप कर देते हैं अच्छा जी असाइनमेंट्स है हमारी ये पन्द्रह नंबर आ चुके हैं अब टेन हम कर चुके हैं पंद्रह अच्छा जी अब हम मजीद दूसरी एक्टिविटीज चेक कर लेते हैं असाइनमेंट्स के अलावा क्विज यहाँ पे दो थे यानी बीस नंबर के थे लेकिन उसमें दोनों में ग्यारह नंबर आए हैं ठीक है जी ये अब टेन मैं लिख रहा हूँ और अगर कोई जी है तो उसको भी देख लेते हैं अच्छा इसकी जी कोई नहीं है वो हम फिलहाल इसको कर देंगे और बाकी रह गया मिड टर्म अब हो चुका है तो देखते हैं कि मिड में कितने आते हैं तो अगर मिड में आ जाते हैं हमारे फर्स्ट करें अठतीस में से हमारे हाफ भी आ जाते हैं उन्नीस आ जाते हैं तो यहाँ पे अगर हम इसको टोटल करें ठीक है तो ये कोई टोटल बन जाते हैं हमारे फोर्टी बन जाएंगे ठीक है फोर्टी मार्क्स ठीक है फिलहाल जो समझाने की बात है थोड़ी सी वीडियो लंबी होती जा रही है आपने देखना है कि हर जो भी एक्टिविटीज है उसके कितने नंबर है और उसका 20 परसेंट आपने निकाल के लिख लेना है और फिर देखना है कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं ये तो थे हमें रिक्वायर्ड है पास होने के लिए ये सारा फैक्टर जो है इस तरफ मैं इसको थोड़ा सा कर देता हूँ ग्रीन या, या येलो कर देता हूँ अच्छा इसको मैं कर देता हूँ ये जो येलो वाला कॉलम है ना ठीक है इसमें जो नंबर मैंने लिखे हैं वो आपको चाहिए पास होने के लिए और ये जो वाला है ग्रीन इसको कर देते हैं ग्रीन और ग्रीन में जो नंबर होंगे वो आपके एक्चुअल होंगे तो यहाँ पे एक तो चीज़ क्लियर होगी कि मिड टर्म में पास होना कोई मुश्किल नहीं है अब आ जाती हैं चीज़ें क्या आ, आपकी अगर असाइनमेंट्स में फर्ज करें असाइनमेंट में आपके जीरो आ गया तो और क्विज भी आपके अच्छे नहीं हुए उसमें भी कम नंबर आए हैं तो फिर क्या होगा फिर आपको जो है मिड टर्म एग्जाम है उसमें आपको पूरी करनी पड़ेगी फिर हम यहाँ पे तेरह करते हैं ठीक है यानी कोई भी है अगर एक एक एक्टिविटीज में आपके कम आते हैं तो फिर आपको दूसरी एक्टिविटीज में ज्यादा करके पूरे करने होंगे इस तरीके से चलेगा और इस असाइनमेंट में ज़्यादा हैं क्विज़ में कम आते हैं तो फिर असल में जो मेन चीज है वो ये है कि इन सब को मिला के आपके नंबर बीस परसेंट बनने हैं हम यहाँ पे परसेंट है जिसकी निकाल रहे हैं तो बीस परसेंट ये आप इस तरह बनता है अब ये चीज आपके लिए क्लियर हो जाएगी कि मिड टर्म में पास होना कोई मुश्किल नहीं है लेकिन जरूरत है कि कोई भी असाइनमेंट ना छोड़े क्योंकि यहाँ पे देखें तो एक एक नंबर का बड़ा फर्क पड़ता है अगर हम यहाँ पे निकाल दें या डी का एक नंबर ये उन्नीस हो जाते हैं और ये हमें उन्नीस परसेंट में ले जाता है और नतीजा क्या निकल सकता है कि वो हमारा सब्जेक्ट फेल हो सकता है छोटी सी गलती की वजह से क्विज अच्छे करे और जो जी है उसको भी आप कम ना समझें उसका एक नंबर भी आपको पास फेल करवा सकता है तो पास होना मुश्किल नहीं है मिड टर्म में वीडियो यहाँ पे खत्म कर रहा करो कुछ ना समझ आया हो तो फिर कमेंट्स आप कीजिएगा इन रिप्लाई कर देंगे अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज